कप सिरप तस्करी के मामले में पुलिस टीम को बड़ी कामयाबी मिली है। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के पिता भोला जायसवाल को सोनभद्र की पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। वह कोलकाता से थाईलैंड की फ्लाइट में बैठने वाला था, वहां से वह सिंगापुर जा रहा था। भोला शैली ट्रेडर्स का मालिक है, उसे एयरपोर्ट से हिरासत में लिया गया है। सोनभद्र जिले के कोडीन युक्त के बड़े पैमाने पर अवैध कारोबार का पर्दाफाश हुआ है। यह खुलासा उस वक्त हुआ जब औषधि निरीक्षक राजेश कुमार मौर्य की तरफ से की गई जांच में सगे भाइयों की तरफ से संचालित 2 मेडिकल स्टोरों की चौंकाने वाली भूमिका सामने आई। जांच में पता चला कि रांची स्थित फर्म शैली ट्रेडर्स ने सोनभद्र की मेसर्स मां कृपा मेडिकल एवं मेसर्स शिविक्षा फार्मा को कुल 7,53,000 शीशियां यानी तकरीबन 7.53 करोड़ ml कोडीन युक्त सिरप बेची थी। यह मात्रा न केवल संदिग्ध मानी गई बल्कि दुकानों पर वास्तविक भंडारण या बिक्री का कोई साक्ष्य भी नहीं मिला। प्रकरण में तब तस्करी गिरोह के मुख्य सरगना शुभम जायसवाल के पिता भोला जायसवाल सहित 2 फार्मा संचालकों जो दोनों सगे भाई हैं, उनके खिलाफ रॉबर्ट्सगंज कोतवाली में FIR दर्ज कराई गई थी। पुलिस को दी गई तहरीर में औसत निरीक्षक की तरफ से बताया गया कि मुख्यालय लखनऊ से मिले निर्देशों पर वह 25 नवंबर को रॉबर्ट्सगंज शहर से सटे बरकरा तालाब स्थित दोनों फर्मों की जांच के लिए पहुंचे। दोनों दुकानें बंद मिली। मकान मालिकों व पड़ोसियों ने बताया कि दुकानें महीनों से बंद रहती हैं। बाद में मालिक द्वारा भेजी गई चाबी से दुकान खोली गई तो दुकान पूरी तरह खाली मिली। न दवाइयों का कोई स्टॉक, न लाइसेंस की प्रति, न कोई रजिस्टर मिला। सोनभद्र जिले में कप सिरप मामले को लेकर 12 केस दर्ज हैं। इसके अलावा 4 तहरीर भी दिए गए हैं। जौनपुर की पुलिस भोला से पूछताछ करेगी। इससे पहले बीते गुरुवार को फेंसाडिल कप सिरप और कोडीन युक्त दवाओं के नशे के रूप में प्रयोग करने तथा अवैध भंडारण व व्यापार करने के आरोपी अमित सिंह टाटा को लखनऊ STF ने लखनऊ के गोमती नगर थाना क्षेत्र के ग्वारी चौराहा के पास से गिरफ्तार किया था। आरोपी के कब्जे से फॉर्च्यूनर वाहन, 2 मोबाइल फोन समेत अन्य दस्तावेज बरामद हुए। जौनपुर के सुरेरी थाना क्षेत्र के भोड़ा सीतूपुर का मूल निवासी अमित सिंह वर्तमान में वाराणसी कैंट थाना क्षेत्र के सिकरौल स्थित वरुणा इनक्लेव में रहता है। जौनपुर के पूर्व सांसद का करीबी अमित सिंह जौनपुर के रामपुर ब्लॉक से ब्लॉक प्रमुख चुनाव की तैयारी कर रहा था। कप सिरप तस्करी गिरोह के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के साथ वह पश्चिम बंगाल तक कप सिरप की तस्करी करता था। रांची और गाजियाबाद में पुलिस व STF की टीम द्वारा गैंग के सौरभ त्यागी, विभोर राणा आदि की गिरफ्तारी के बाद शुभम जायसवाल अपने परिवार और पार्टनर वरुण सिंह गौरव जायसवाल के साथ दुबई भाग गया है। वह फेस टाइम ऐप के माध्यम से बातचीत करता है। शुभम जायसवाल व उसके पार्टनर अमित सिंह सहित अन्य कई लोगों के नाम से फर्जी फर्म बनाकर फेंसाडिल कप सिरप के कूट रचित बिल और ईवे बिल तैयार करते थे तथा फर्जी खरीद बिक्री दिखाकर तस्करों को माल बेचकर भारी मुनाफा कमाते थे। इसमें एबॉट कंपनी का अधिकारी भी संलिप्त बताया जा रहा है। STF सूत्रों के मुताबिक पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वांचल, बिहार, झारखंड और दिल्ली के 50 से अधिक लोग रडार पर हैं। इनमें माफिया, सफेदपोश, व्यापारी, ट्रांसपोर्टर और अन्य आपराधिक प्रवृत्ति के लोग शामिल हैं। दवा कंपनियों के बड़े अधिकारी भी गिरफ्तारी के दायरे में आ सकते हैं। दवा कंपनियों और ड्रग विभाग के पूर्व अधिकारियों के संरक्षण में यह सिंडिकेट फल फूल रहा था। अमित सिंह के संपर्क में रहने वालों और उसके साथ कारोबार से जुड़े लोगों की गिरफ्तारी भी तय मानी जा रही है। कप सिरप प्रकरण में गिरफ्तार अमित सिंह सेंट्रल बार एसोसिएशन की प्रबंध समिति का सदस्य भी है। कभी मुन्ना बजरंगी के लिए काम करने वाला अमित सिंह हत्या के प्रयास, धोखाधड़ी, आर्म्स एक्ट समेत अन्य आरोपों में वाराणसी और लखनऊ के विभिन्न स्थानों में 7 FIR का आरोपी है। कुछ दिन पहले मड़ुआडीह थाना क्षेत्र के महेशपुर स्थित CNC फिटनेस सेंटर में तैराकी शुल्क मांगने पर अमित सिंह और लहरतारा का रहने वाला शाहिद खान ने प्रशिक्षक विकास सिंह की बंदूक की बट से पिटाई की थी। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।